Hello everyone and welcome back to my channel where you will be exploring this adorable world through my eyes. So जैसा कि आप लोग को ऑलरेडी पता है कि मैं अपनी ट्रिप कर रही हूँ बाली में और ये वीडियो है हमारी बाली सीरीज़ की अगली वीडियो। आई होप कि आपने बाली सीरीज़ की बाकी सारी वीडियो ज़रूर देखी होंगी क्योंकि उस सीरीज़ में मैंने ये भी बताया है कि आप बाली का वीज़ा कैसे बहुत ही इजी तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक बाली सीरीज़ नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जल्दी से जाइए और देखिए। तो शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। आज बाली ट्रिप की शुरुआत की है हमने एक बहुत ही खूबसूरत से वाटरफॉल से। इस वाटरफॉल की फ़ोटोज़ और वीडियोज़ आपने इंटरनेट पे और स्पेशली इंस्टाग्राम पे बहुत ज़्यादा देखी होगी। वाकई में मैंने भी इसकी सिर्फ वीडियोज़ और फ़ोटोज़ ही देखी थी यहाँ आने के पहले, लेकिन इतना तो मैं ज़रूर बता सकती हूँ कि आप जब भी बाली आते हो तो आपको इस वाटरफॉल में ज़रूर आना चाहिए क्योंकि ये फ़ोटोज़ में जितना सुंदर है उससे कई ज़्यादा सुंदर ये रियलिटी में है। मुझे पता है मैंने इस वाटरफॉल की बहुत तारीफ़ें कर दी, तो अब मैं आपको इसका नाम बता ही देती हूँ। तो हम जा रहे हैं कांटो लाम्पो वाटरफॉल। इस वाटरफॉल के बारे में आपने एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा देखी होगी वो है यहाँ के गाइड्स। किसी भी जगह पे अगर आप कोई गाइड हायर करते हैं तो वो आपको उस जगह की कुछ स्पेशल बातें, स्पेशल जगह दिखाते हैं और उनकी स्पेशल बातों को बताते हैं, करेक्ट? बट यहाँ के गाइड्स ऐसे नहीं हैं। यहाँ के गाइड आपको चीज़ों के बारे में, जगहों के बारे में तो बताएंगे ही, साथ ही में वो आपकी फ़ोटोज़ भी लेंगे और ना ही सिर्फ फ़ोटोज़ लेंगे बल्कि वो आपको बहुत ही अलग अलग और बहुत ही यूनिक पोजेस भी बताएंगे कि आप कैसे उस वाटरफॉल पे पोज कर सकते हैं ताकि आपकी बहुत ही अच्छी फ़ोटोज़ आएँ। और कुछ स्टेयर्स उतरने के बाद हम पहुंच गए कांटो लाम्पो वाटरफॉल। इस वाटरफॉल में मैंने तो बहुत ही ज़्यादा एंजॉय किया और मुझे लगता है कि यहाँ पे जो भी आएगा ना वो सब भी एंजॉय करेंगे क्योंकि ये है ही इतना ज़्यादा अच्छा। तो यहाँ पे आपको लॉकर सर्विस भी मिलती है जिसके लिए आपको अलग से 5000 IDR पर लॉकर देना होगा। बट अगर आपके पास कुछ भी बैग है, कुछ भी सामान है, फ़ोन हुआ या जो भी चीज़ें अगर आपको रखनी है तो आप वो लॉकर ले सकते हैं और वहाँ पे आप स्टोर कर सकते हैं अपने सामान को, क्योंकि नीचे वाटरफॉल पे इतना सामान लेके जाना पॉसिबल नहीं होगा। हमने अपने इस टाइम को बहुत ही ज़्यादा यूटिलाइज़ किया और हमने अपना टाइम वाटरफॉल पे बहुत एंजॉय किया। सो वहाँ के बाद फिर से हमने उठा लिया अपना स्कूटर और हम निकल चले इन खूबसूरत वादियों से होते हुए अपने अगले डेस्टिनेशन पे। तो अब हम जा रहे हैं यहाँ के एक बहुत ही फेमस टेम्पल पे जो कि है तीर्थ एम्पुल टेम्पल। इस टेम्पल में बालिनीज लोग आपको प्रेयर्स करते हुए, पूजा करते हुए बहुत ज़्यादा दिखेंगे क्योंकि ये टेम्पल उनके लिए बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल है। तो एज ऑलवेज इस टेम्पल के लिए भी हमने लिया था एंट्री टिकट जिसका प्राइस था 50,000 IDR पर पर्सन। फिर हमने एंटर किया ये टेम्पल की प्रॉपर्टी और ये बहुत ही ह्यूज प्रॉपर्टी है और बहुत ज़्यादा सुंदर है। यहाँ पे आपको हर तरफ बहुत ज़्यादा हरियाली देखने को मिलेगी और हमारे सामने है ये बहुत ही पुराना बैनियान ट्री जिसकी यहाँ के लोग पूजा करते हैं। आप सामने देख सकते हैं कि इन्होंने अपनी प्रेयर्स की हैं और कुछ ऑफरिंग्स रखी हैं। तो जैसा कि हमारे हिंदुइज़्म कल्चर में भी हम सेम चीज़ें फॉलो करते हैं। हम सुबह या शाम किसी भी टाइम हम पूजा करते हैं और प्रसाद चढ़ाते हैं। तो क्योंकि बालिनीज लोग भी हिंदू कल्चर को फॉलो करते हैं तो उसके लिए ये लोग भी जब भी वर्शिप करते हैं, जब भी अपनी प्रेयर्स करते हैं तो ये कुछ ऑफरिंग रखते हैं और ऑफरिंग में ये लोग कुछ भी एक एडिबल चीज़ रखते हैं जैसे कि हम लोग प्रसाद रखते हैं। बट मैंने ये चीज़ देखी है बाली में कि ये लोग अपने प्रसाद में भी जूस, टॉफ़ी, चॉकलेट या कुछ भी खाने की चीज़ें रखते हैं। फिर हमने लिया यहाँ से अपना सैरोंग और हमने एंटर किया ये मेन टेम्पल।
जिस दिन मैं इस टेम्पल में गई उस दिन बालिनीज का कुछ लोकल स्पेशल डे था, जिस वजह से कि टेम्पल में बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी। और सामने ये जो आप एक ग्रुप देख रहे हैं लोगों का, ये लोग अपने यहाँ पे प्रेयर कर रहे हैं और इस प्रेयर के होने के बाद ये लोग उस पॉन्ड में नहाने के लिए जाएंगे। सो मैं दिखाती हूँ आपको आगे इधर पॉन्ड का। अगर आपको भी यहाँ आने के बाद अगर आपको इसमें नहाना है तो उसके लिए आपको अलग सेरोंग लेना होगा। वो होगा ग्रीन कलर का, जो कि एक स्पेशल सेरोंग है, वो सिर्फ नहाने के टाइम पे यूज़ करते हैं। लेकिन अगर आप नॉर्मली टेम्पल विज़िट करने आ रहे हैं सो आपको अलग सेरोंग मिलेगा, जो कि हमें बाकी किसी भी टेम्पल में, बाली में स्पेशली मिलता है। यहाँ पे इस होली वाटर को बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाता है और ऐसा माना जाता है कि आपके पाप हैं वो इस होली वाटर में नहाने के बाद सब साफ़ हो जाएंगे। यहाँ पे अलग अलग कंट्रीज से लोग आ रहे थे और सब उतने ही हैप्पीली इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे। फिर हम गए इस टेम्पल के दूसरी साइड पे, जहाँ पे ये बहुत ही सुंदर सा फिश पॉन्ड है और आप देख ही सकते हैं कि इसमें जो फ़िश है वो कितनी ज़्यादा सुंदर है। सो बस मैंने भी लिया कुछ फ़िश फूड और मैंने इन फ़िश को खाना खिलाया, जिसकी वजह से ये मेरे पास और भी ज़्यादा खुशी खुशी आ रही थी। यहाँ पे हर साइज़ की, हर कलर की फ़िशेस थी। फिर इस टेम्पल के बैक साइड पे ये बहुत ही कलरफुल सा एक पॉन्ड है। ये पॉन्ड बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे कि किसी मूवीज़ में या किसी इमेजिनरी वर्ल्ड में ये पॉन्ड हो। ये इतना ज़्यादा कलरफुल था और अब ध्यान से देखिए तो इसमें बबल्स आ रहे हैं। तो हमारे गाइड ने ऐसा बोला कि इसके नीचे एक एक्टिव वोल्केनो है, जिसकी वजह से कंटिन्यूअसली ये बबल्स आते रहते हैं। तीर्थ टेम्पल को एकदम अच्छे से एक्सप्लोर करने के बाद हम पहुंचे गुनुंग कावी टेम्पल और यहाँ पे भी नीचे जाना था, जिसमें कि बहुत ज़्यादा स्टेयर्स थी। बाली में जितने भी टेम्पल्स हैं सब में आपको हाइक तो करना ही पड़ेगा, तो आप जब भी बाली जा रहे हैं हाइकिंग के लिए तो बिल्कुल प्रिपेयर होके जाइएगा। गुनुंग कावी टेम्पल में आपको जो चीज़ें देखने को मिलेंगी वो बहुत ही ज़्यादा यूनिक हैं। आपको वहाँ पे दिखेगा कुछ बहुत ही ओल्ड रॉक कार्व्ड टेम्पल्स। इस टेम्पल में जाने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि आप किसी बहुत ही पुराने ज़माने में आ गए हों, क्योंकि अंदर की चीज़ें बिल्कुल वैसी ही हैं। एक बहुत ही यूनिक और डीप इंटेंस वाटरफॉल, और इस वाटरफॉल से कंटिन्यू होती हुई ये बहुत ही लंबी सी नदी है और ये कितनी ज़्यादा हरियालियों से घिरा हुआ है। इस वाटरफॉल तक जाने का तो कोई भी रास्ता नहीं था और ना ही इस नदी तक जाने का कोई रास्ता था। आप इसको सिर्फ ऊपर से देख सकते हैं। गुनुंग कावी टेम्पल को भी मैंने अच्छे से एक्सप्लोर किया और आई मस्ट से इट इज़ अ मस्ट विजिट ऑन योर बाली ट्रिप। बस फिर वहाँ से मैं वापस गई उबुद, और क्योंकि ये उबुद में लास्ट डे है तो मैं गई कुछ शॉपिंग करने उबुद आर्ट मार्केट। और इस मार्केट में आपको बहुत सी यूनिक चीज़ें दिख जाएंगी, जैसे कि ये बहुत सी प्रिटी पेंटिंग्स, और जो कि हर साइज़ में और हर कलर्स में अवेलेबल हैं। कुछ बहुत ही प्रिटी हैंडमेड बैग्स, और वो बैग्स वाकई में बहुत अच्छे होते हैं। मैंने भी वहाँ से 3-4 बैग लिए इनफैक्ट, और मैं रिकमेंड करूँगी कि आप भी वहाँ से ज़रूर कुछ ना कुछ परचेज़ करें एज़ योर सोवीनियर। इस मार्केट की एक ख़ास बात यह है कि यहाँ पे जो रेट्स बताते हैं इनिशियली वो बहुत ही ज़्यादा हाई बताते हैं, तो आपकी बार्गेनिंग स्किल्स जितनी अच्छी है आप उतना डिस्काउंट करा सकते हैं, और ये लोग 50% तक रेट कम कर देते हैं। फिर हम गए डिनर करने और वहाँ पे हमें मिली ये क्यूट सी कैट, जिसके साथ हमने अपना टाइम स्पेंड किया और फिर वापस चले गए अपने होटल। So that was it for today's video. Do like the video, comment down your thoughts, subscribe to my channel, and bye bye.